न्यू हॉलैंड 3630, टायर 80 पैसे, 2011 मॉडल, 4,40,000 रुपये कीमत। कंडीशन साफ है। न्यू हॉलैंड 3037, टायर 50 पैसे, कंडीशन साफ है बिल्कुल। 2014 मॉडल है, 3,40,000 रुपये कीमत है इसकी। सेवराज 960, टायर 80 पैसे, कंडीशन बिल्कुल साफ। 2017 मॉडल, 5,85,000 रुपये कीमत। न्यू हॉलैंड 3630, टायर बिल्कुल नए, कंडीशन भी साफ है। 2008 मॉडल है, 3,85,000 रुपये कीमत। सेवराज 855, टायर 50 पैसे, कंडीशन साफ है, कीमत लिखी हुई नहीं है इस पे। न्यू हॉलैंड 3630, टायर 50 पैसे, मॉडल 2013, 4,35,000 रुपये कीमत। फोर्ड 3630 न्यू हॉलैंड में आता है, वह है। टायर 50 पैसे, 2001 मॉडल, 2,80,000 रुपये कीमत। सोनालिका 750, 2013 मॉडल, 4,40,000 रुपये कीमत। टायर बिल्कुल नए। न्यू हॉलैंड 3630, 2012 मॉडल, 4,35,000 रुपये कीमत। टायर 90 पैसे। मैसी 9500, 2015 मॉडल, 5,35,000 रुपये कीमत। टायर 80 पैसे। जॉन्डियर 5055, टायर बिल्कुल नए, 2013 मॉडल, 4,25,000 रुपये। फार्म ट्रैक चैंपियन, टायर पीछे वाले 50 पैसे, आगे वाले नए, मॉडल 2011, 3,40,000 रुपये कीमत। न्यू हॉलैंड 3630, 2013 मॉडल, 4,75,000 रुपये कीमत। टायर 50 पैसे। महिंद्रा 575 DI, टायर बिल्कुल नए, 2011 मॉडल, 3,30,000 रुपये कीमत।